अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आर्यन ब्लॉग। उम्मीद है सब खैरियत से और ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। यार अभी जो है 400K का पीसी बिल्ड होने जा रहा है शादिब भाई के यहाँ पे, और शादिब भाई ने मुझे सडन बुलाया, तो अनफॉर्चुनेटली मैं कैमरा से नहीं मोबाइल से व्लॉग कर रहा हूँ। ठीक है, तो क्वालिटी में थोड़ा डिफरेंस आने वाला है। इसको इग्नोर करके पीसी के जो है कॉन्फ़िगरेशन देखना, बहुत मज़ा आने वाला है। जो गेमिंग लवर है, ठीक है, तो ज़्यादा बोलूँगा नहीं, जो इंटरेस्टिंग चीज़ है उसकी तरफ फोकस ज़्यादा करते हैं। तो चलते हैं शादिब भाई की दुकान पे। उनकी जो है मैंने एक वीडियो भी बनाई थी जिसमें वो ग्राफिक कार्ड का भी बताए थे। लिंक जो है ये ऊपर शो हो रहा होगा यहाँ पे। चलते हैं इनकी शॉप पे और दिखाते हैं आपको अनबॉक्सिंग, क्योंकि पूरा ब्रांड न्यू पीसी बिल्ड हो रहा है। Suppression, the use of marijuana. ये सारा जो है सामान इन भाइयों ने लिया। ब्रो अस्सलाम वालेकुम। ब्रो हाउ आर यू? अस्सलाम वालेकुम। फयाज भाई कैसे हैं आप? ठीक ठाक। अच्छा मुझे ये बताओ कि अभी मुझे शादिब भाई ने बताया कि आपकी 4 लाख की बिल्ड है जो आपने अभी करवाई है। ठीक है, अभी होगी बिल्ड, ये पूरा अभी न्यू ब्रांड न्यू सामान रखा हुआ है अभी। तो ये बताओ कि मतलब क्या क्या डलवाया और क्या इस पर क्या करने वाले हो? गेमिंग करोगे, एडिटिंग करोगे, क्या? गेमिंग। सिर्फ गेमिंग। और कौन सा गेम खेलने वाले हो? CSGO खेलोगे। अच्छा मुझे ये बताओ कि स्टार्टिंग पे अपन आ जाते हैं कि मतलब क्या क्या इसमें है आपकी 4 लाख की बिल्ड में, क्या क्या आपने लिया है इनसे? MSI की 240 हर्ट्ज की एलसीडी ली है, सही, और एक गेमिंग केसिंग ली है सही, जो कूलर मास्टर की है। हाँ ये रखी हुई है यहाँ पे। फिर इसमें कूलर लिया है मर्करी कूलर, जो डीप कूलर कूलर मास्टर का है। सही है। और फिर इसमें मैंने 750 वाट की ये पावर सप्लाई, हाँ, और ट्राइडेंस की 16 GB रैम, बेहतरीन, और 500 GB SSD, 1000 GB हार्ड ड्राइव, और कोरा 9 10850 के का प्रोसेसर है। सही, सारा ब्रांड न्यू है, सारा ब्रांड, सब ब्रांड न्यू, कोई यूज़ नहीं है। गेमिंग का कार्ड है 3060, 3050, और बोर्ड है गीगाबाइट का Z490। सही। अब मुझे ये बताओ कि ग्राफिक कार्ड के रेट तो आपने देख लिया होगा कि हाई चल रहा है, ठीक है, जितने महंगे हो रहे हैं उतने लोग जो है खरीद रहे हैं। हाँ। ठीक है, ये हकीकत बात है। ये क्यों महंगे हो रहे हैं? क्या क्या रीज़न क्या है इसका? माइनिंग, बिटकॉइन ऊपर चल रहा है, माइनिंग, लोग माइनिंग कर रहे हैं, लेकिन आपका कोई ऐसा इरादा है नहीं? नहीं, मैं नहीं करता हूँ बिटकॉइन। करते हो बिटकॉइन? मोबाइल से करता हूँ। मोबाइल से करते हो। अच्छा ये पाई कॉइन भी आया अभी रिसेंटली, बेकार है, उसका कोई अता पता नहीं है कब रिलीज होगा। अरे भाई आते रहते हैं, हर 2 दिन में आते। सही सही। चलो यार, वैसे कॉन्ग्रेचुलेसन आप दोनों भाइयों को, फयाज भाई को भी, वो भी आपके साथ है माशाल्लाह से। ये शादिब भाई आ चुके हैं, डॉक्टर को दिखाने गए थे, पता नहीं कोई मसला हो गया इनको, तो अभी आ चुके हैं। सलाम। अच्छा किसको? बेटे को दिखाएंगे। तो अल्लाह खैर करेगा। माशाल्लाह से लाइट भी जा चुकी है। तो यार सीन ये है कि अभी हम लोग आए हैं मुबारक कॉलोनी में, मतलब यहाँ पे जो है जिसने बिल्ड बनवाई है उसका घर है यहाँ पे। और अभी आपको आ रही होगी रिक्शे की बहुत ज़्यादा आवाज़। उसका सीन ये है कि शॉप की लाइट चली गई थी, तो जो ऑनर है उसी के घर पे जाके हम लोग पीसी बिल्ड करेंगे। और सिर्फ ब्लॉग की वजह से, आप लोगों को दिखाने की वजह से मैं खुद यहाँ पे आया हूँ उनके घर पे। तो घर पे आके जो है पीसी बिल्ड होगा, अनबॉक्सिंग वगैरह वहीं पे होगी, फिर आप लोग होगी। अभी मैं आया हूँ, ऑनर है जिन्होंने पीसी बिल्ड करवाना है अपना, उनके घर पे। और ये रखा हुआ है सारा सामान। सॉरी फॉर द बैकग्राउंड। देख रहे हो मतलब क्या क्या करना पड़ता है व्लॉग के लिए। ये आसान बात नहीं है व्लॉग करना, ठीक है ना। हालत बैंड गई थी। I know that you're afraid, it feels like every day things are slipping away, you're slipping away, and you think back to a time
time that you were lost. Thoughts disorganized, can't seem to dry your eyes, and chaos is collapsing from your mind. And you say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. You're out of time. You're out of time. And now you're out of time. Now you're out of time. Never measure up, you'll never be enough. People say tough love, you should just suck it up. And you think back to a time that you were lost. Thoughts disorganized, can't seem to dry your eyes, and chaos. ठीक है ये ब्लॉग है, वाटर ब्लॉग। बड़ा ब्लॉग है। तो यार 10:30 बजे से पीसी बिल्ड होना स्टार्ट हो गया था और अभी बज रहे हैं 11। आधा घंटा हो चुका है, मज़ीद थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये मेरे पीछे जो आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये पीसी बिल्ड हो रहा है पीछे, ठीक है। तो जब तक एंजॉय करो, ठीक है, उसके बाद चला के दिखाएंगे आपको बिल्कुल कि कैसा लग रहा है ये। ये हम खोलने जा रहे हैं ग्राफिक कार्ड RTX 360 36। उसके बाद ये मेन चीज़ ड्यूल फैन RTX 3060 192 बिट 12GB RTX 3060 घूमता हूँ आपके सामने कितना खूबसूरत है, चेक करो। इसमें मैनुअल है, मैनुअल पेपर वर्क है। के अलावा और भी कुछ निकले, स्टिकर निकल जाए। हाँ स्टिकर में भी पॉसिबल, स्टिकर निकलेंगे। पैसे मिलेंगे? पैसे कहाँ? पैसे वापस आ गए इसमें, ब्लैंक चेक है। तो स्टिकर निकाल दो, ये तो महंगा नहीं। स्टिकर नहीं है? ये रहा है। ओह, इसके बाद दूसरी चीज़ जो आती है खूबसूरती में, ये लो, ये वाला पीसी चाहिए यार, ये वाला पीछे चाहिए और स्टिकर Now